اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل اور شکر کے ساتھ لوگ کو کرتے ہیں جی شروع گائز کیسے ہیں آپ سب لوگ امید کرتا ہوں کہ خیر خیریت سے ہوں گے فٹ فاٹ ہوں گے تو گائز سینس کچھ ایسے ہیں کہ اب میں جی کٹاس ہوں تو چلیے آپ کو سینس چیک کرواتے ہیں آ جائیں بہت ہی زیادہ انتظار کے بعد جی یہ ہمارے صغیر صاحب آ گئے ہیں پتہ نہیں کون سے کاموں میں پھنسے ہوئے تھے لیکن ابھی انہوں نے ہمیں ٹائم دیا ہے تو کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو گائیڈ کرتے ہیں تو صغیر بھائی جیسے ہی انٹر ہوں تو سب سے پہلے یہ تالاب آتا ہے تو کوئی اس کو تالاب کہتے ہیں کوئی جھیل کہتے ہیں ٹھیک ہو گیا تو اس کی کیا ہسٹری ہے جیسے کہ یہ جھیل جو یہ ہندو مذہب کے لیے مقدس تالاب ہے ٹھیک ہے یہ ہندوؤں کے لیے بہت مقدس مقام ہے وہ کہتے ہیں یہ ان کے شیو دیوتا کا آنسو ہے شیو کو کہتے ہیں جب شیو کی بیوی ستیہ کی ڈیتھ ہوتی ہے تو شیو اس غم میں روتا ہے تو اس آنکھ سے دو بہت آنسو گرتے ہیں آکاش سے ایک جہاں پہ گرتا ہے ایک پشکر راج انڈیا میں گرتا ہے یہ دو آنسو گرنے سے دو نیاب چشمے جاری ہوتے ہیں انڈیا سے اور پوری دنیا سے ہندو لوگ سال میں دو مرتبہ آتے ہیں اور اس میں اسنان کرتے ہیں نہاتے ہیں کہتے ہیں ہمارے گناہ صاف ہو گئے یہ ان کا مذہبی تالاب ہے اسے امر کنڈ ویش کنڈ چمر کنڈ مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے یہ کٹاس کی جو ہسٹری ہے یہ 300 سال قبل از مسیح جو مہا بھارت بک لکھی گئی ہے اس میں کٹاس کا ذکر موجود ہے اور کتاس یہ دنیا کا دوسرا بڑا مقام ہے ہندو مذہب کا تاکہ آپ کو ساتھ ساتھ چلتے جاتے ہیں ساتھ ساتھ آپ کو پوائنٹ بائی پوائنٹ دو تین روز پہلے جب وہ آئے ہوئے تھے تو انہوں نے ادھر پوجا کی تھی سون کنڈ میں جہاں پہ ہون ہوا تھا باقاعدہ انہوں نے ہون بھی کیا اور جہاں پہ انہوں نے باقاعدہ پرساد والا بھی بنایا تھا اور باقاعدہ ہون ان کے ساتھ اپنے پنڈت بھی تھے ہمارا بھی تھا پنڈت ان کے ساتھ ان کو پورا پورا اپنا پورا انتظام کر کے گئے یہاں پہ ادھر سے آ جائیں میں آپ کو اس کا ویو بھی دکھاتا ہوں جھیل کا ساتھ ساتھ آئیں گے جہاں پہ ہون کرتے ہیں آگ کی پوجا ہوتی ہے اس میں وہ آپ کو ہون بھی دکھاتا ہوں چھوٹا سا باکس ہے ٹھیک ہے باقی آپ جس میں وہ پوجا کرتے ہیں ہاں اس میں ابھی پوجا کرتے ہیں ہمن کرتے ہیں اس میں اور اس میں وہ اسنان کرتے ہیں یہاں پہ لوگوں نے اسنان مطلب بھی کیے تھے بقاعدہ اوپر سے چھلانگیں لگائی تھی اس کے اندر نہیں نہیں اس کے اندر سے بڑے مزید طریقے سے اس کے اندر سے ادھر کی سیزیں بنیں گی یہاں سے اتر کے اندر جاتی ہیں وہ وہاں پہ ان کی عورتیں والا کرتی ہیں ادھر ان کے جینٹس والا جو ہوتے ہیں ہمارے وہ کرتے ہیں یہاں پہ یہ ان کا اچھے پر یہ اسنان کی جگہ آ جائے منڈا کر دیتے آ جائے اچھا سر یہ ان کا یہ دیکھیں یہ شیو ٹیمپل ہے ٹھیک ہے یہ شری شیو ہے شری جی ہاں جی شری شیو جی کا مندر ہاں جی دیکھیں آپ کو پوری بلڈنگ اس کی آ رہی ہے سامنے اس کی رینوویشن کی گئی ہے ہاں یہ رینوویشن ہے کیوں یہ اچھے پوائنٹ ہے اس میں پوری دنیا سے ہندو آتے ہیں نیپال سے انڈیا سے سری لنکا سے ڈیلیگیشن کے طور پہ آتے جاتے ہیں یہاں پہ اور یہ ان کا جو شیو ہے یہ سر ان کا تیسرا بڑا بھگوان ہے کہتے ہیں کہ کروڑوں کے دیو دیوتے ہیں جی جی ان کا جو پہلا برہما دوسرا وشنو تیسرا امیش امیش جیسے کہ لوگ شیو کا بولتے ہیں یہ شیو لنگ ہے اس پہ دودھ ڈالتے ہیں ناریل پھوڑتے ہیں ماتھا ٹیکتے ہیں بھجن گاتے ہیں تلک لگاتے ہیں آرتی اتارتے ہیں یہ دیکھیں یہ کل میں پوجا ہوئی ہے
ठीक है, उसमें वो पूरे पाकिस्तान से तकरीबन 200 हिंदू आया हुआ था उस दिन। और ये दो तीन सामने, रोज हाँ पहले। जी, ये सामने देखें शिव है पिक्चर में, साज बेगम सती है, सात रंग बेटा गणेश है जिसे गणपति बोलते हैं, और ये त्रिशूल है जो तो लगे हुए ना वो सामने, ये त्रिशूल कहते हैं दुनिया हमारे तीन देव हैं, पहले ब्रह्मा दूसरा विष्णु तीसरा महेश, महेश बेसिकली शिव को बोलते हैं, और ये आरती की थाली सदूर है, और ये स्टोन कर जाते हैं, पूरी दुनिया से हम लोग आते हैं। इसकी हिस्ट्री क्या है? वैसे के लिए वो कहते हैं कि ये शिव भगवान है, ठीक है, और ये स्टोन ये पुराना पत्थर है, इसके लिए वो पूरी दुनिया से हिंदू आती हैं इसके ये लिए। स्टोन शुरू से इधर था, ये कहीं से वैसे ये के लाया लिए ये गया? जमीन से निकला हुआ स्टोन है, इधर से ये निकाला गया है? इधर से निकला हुआ है। ये सर हनुमान टेम्पल है, हनुमान मंकी गार्ड है जैसे जय बजरंग बली कौशिक को आते हैं, जी और इनके ये जो सामने देख रहे हैं आप ये इनकी गुफे हैं जहाँ पे चिल्ले काटते थे उस दौर में, तो ये गुफे हैं छोटी छोटी, और ये जो पत्थर लगा है, ये जो पत्थर लगा है इसे कंजूर बोलते हैं, ये समुद्री पत्थर है, इसके अंदर जो मिट्टी संभाल है इसमें दालें इमली का पानी है जनरल घड़ियाँ चूना मिट्टी ये चीज़ें पीस कर लगाते थे उस दौर में, पत्थर के अंदर कोरल फसल पाया गया, और ये इनके अंदर ये मंदिर है। हाँ जी, एक मंदिर के अंदर से दो हिस्से हैं, एक अंदर उसमें इसका ओरिजिनल है, एक हिस्से में और इसकी ओरिजिनल पेंटिंग है, ये सामने वाली, ये इसकी ओरिजिनल हाँ है। ये ओरिजिनल पेंटिंग है, दिस पेंट हनुमान दिस गणेश दिस पार्वती और दिस विष्णु, ये ओरिजिनल पेंटिंग है, अंदर वाली पेंटिंग सर सेलिब्रेशन है 2006 में, अंदर वाले अंदर आ गया। इसकी रेनोवेशन है कि ये नहीं, बिल्कुल ये ओरिजिनल एक है। चीज पॉइंट छोड़ा गया ना था, जो असल कौन सी है और जनरेशन कौन सी है, और ये पेंटिंग जनरेशन है 2006 में, ये आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट जनरेशन काम करवाए हैं, और ये यहाँ पे हनुमान का स्टैचू रख के पूजा होती है, इस तरफ देखेंगे ये देखें, और ये तो ओरिजिनल है, ये उस दौर का बना हुआ, बाकी जितना ये पेंटिंग है ये जनरेशन हुई है 2006 में दोबारा से, ये दोबारा बनवाई गई है। दोबारा करवाएंगे। और ये सामने आपको सब देख रहे हैं सारे मंदिर आ रहे हैं, ये रोड के उस तरफ भी मंदिर हैं सारे, जी ठीक है ना, वो सामने गुफे उस तरफ जहाँ पे वो चिल्ला काटा था जब उनके जो साधु होते थे वो चिल्ला वाला काटते थे, पहले यहाँ पे पांडव आए हैं जिन्होंने वनवास काटा यहाँ पे, ठीक है ना, जब महाभारत पे जब शिकास्त वनवास काटते हैं यहाँ पहुँचे, ये उनकी केव्स हैं घर हैं, बाकी ये साथ साथ मंदिर हैं, और सामने वो सामने ऑफिस के साथ एक कुएँ जो पांडवों के है वो भी, और ये सारे ये सारे टेम्पल जो हैं ये शिव के हैं, ये शिवा कॉम्प्लेक्स कहते हैं इसको ना, ये रोड तो बाद में निकला है, ये टेम्पल पहले साथ थे एक साथ, जो शिव के मानने वाले लोग थे वो शिव छोटे शिवलिंग रख के उसके शिव की मूर्ति रख के पूजा पूजा करते करते थे। थे। हाँ जी, अच्छा ये भाई ये श्री राम मंदिर है, ठीक है, और ये जो श्री कैलाश बोलते हैं एज ए ऑनर, जैसे आप मोहतरम जनाब हजरत कहते हैं जी, इस तरह हिंदू मज़हब में श्री कैलाश बोला जाता है, चंद्र का मतलब है चांद, राम का मतलब है भगवान, कहते हैं चांद जैसा है भगवान, ये जो लास्ट स्टोन लगा ये मुगल दौर में लगा दोबारा से, ये जो ठीक है, रेड वाला स्टोन हाँ जितना भी लगा ये आपको जितना नजर आ रहा जो है। लास्ट स्टोन है ये मुगल मौर्या दौर का लगा हुआ है, और हम इधर से आज में एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ, ये सर सारी बिल्डिंग चूनर पत्थर से बनी है, और ये सेवन रूम है, हर रूम के अंदर रूम है, और कहते हैं ये विष्णु भगवान का सातवां जन्म है, ये सात कमरे हैं, और ये सारी बिल्डिंग चूनर पत्थर से बनी है, ये सात कमरे रूम के अंदर रूम है, हर रूम के अंदर सात रूम्स हैं। जी सात रूम्स,
जैसे आप किसी भी कमरे में जाओगे उसमें आपको एक रूम मिलेगा। ये देखें रूम रूम के अंदर रूम, जैसे वो कहते नहीं विष्णु भगवान में सातवां जन्म है, सातवां अवतार जैसे अंदर आते सार ही आपको एक तो इस तरफ रूम्स नजर आएंगे, वो जो बोल रहे हैं कि सात कमरे हैं हर रूम के अंदर, ये स्टेयर्स हैं जो कि ऊपर जाती हैं, हम आपको जाके दिखाएंगे। लेकिन ये क्या चीज़ है? ये जो स्टेयर ये ज़ेर ज़मीन तालाब में जाती है, जब उनकी देवियाँ स्नान के लिए नहाने के लिए रास्ता इस्तेमाल किया करती थी, ये बाद में बंद कर दी गई। आप अंदर से थोड़ा आगे करके देख सकते हैं, बेसिकली अभी ये ब्लॉक पड़ा है। हाँ अभी ये ब्लॉक पड़ा है, इसको ब्लॉक किया हुआ है। और ये अभी ना देखिए थोड़ा सा और रास्ता है अभी भी, मगर ये उसको बंद किया हुआ है, डेंजरस है। जैसा कि ये आप रास्ता देख सकते हैं, ये बिल्कुल बहुत ही छोटा रास्ता है और यह भी डेंजरस, क्योंकि इसकी रेनोवेशन बिल्कुल भी नहीं की गई। तो आगे से ये ब्लॉक पड़ा है और इसमें चमगादड़ें भी हैं। अच्छा, इस छोटे टनल के साथ ही ये वाली स्टेयर्स हैं जो मैंने आपको पहले बताया, ये जाती हैं ऊपर छत पे। हाँ जी, साथ साथ ये देखो पुराने लोग इसमें तो मूर्ति टाइप बनी हुई थी ना, जब हालात खराब हुए थे तो तब लोगों ने आग वगैरह लगाई थी, टॉप और की थी, ये सारी टूट गई हैं। टूट गई लेकिन स्ट्रक्चर अभी भी इनका बाकी है। हाँ जी, और जहाँ पे ना भाई देखिए कितनी प्यारी हवा और बैटरी जबरदस्त, ठीक है, और बहुत अच्छे से व्यू के लिए ऊपर से आने का, यहाँ की हर विंडो से बहुत ही प्यारा व्यू है। जितने भी ये मंदिर है, जैसे रामचंद्र है, हनुमान है और ये सतगढ़ है, सबके जो जितने भी व्यू बहुत अच्छे हैं यहाँ के। सगीत भाई, एक तो यहाँ पे बहुत ही प्यारा व्यू है, उसके साथ ये जो ऊपर छत में पेंटिंग है, ये रेनोवेशन हुई है बाबा, ये रेनोवेशन हुई है 2006 में, आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने इसको दोबारा स्टैंडर्ड में, इसमें कुछ पेंटिंग जो ओरिजिनल भी है, जैसे ये देखें ये पिक्चर है जी, ठीक है ना, ये पिक्चर ऑफ सीता जो राम की पत्नी है, एक आदमी की पत्नी है, दूसरे आदमी पत्ता है, ये ओरिजिनल है, ये उस दौर की पेंटिंग बनी हुई है। इसके ऊपर टॉप पे इसके मंदिर है जहाँ पे कोबरे की पूजा होती है, स्नेक की, जिसे शंकर भगवान भोलेनाथ बोलते हैं, डॉम के साथ में कोबरे के नक्शे ओरिजिनली बने हुए उस दौर के, ऊपर बने हुए हैं वो वाले मैप वो बुजुर्ग। बाकी आप अंदर से इस तरफ देख करते हैं, आपने ये देखे सामने, ये फायर हॉल है जो रियाज के तौर पर इस्तेमाल हुए, ये तो काफी बड़े बड़े हॉल है, बड़े हॉल है, जैसे ये इनका मेन हॉल हुआ करता था इस दौर में, यहाँ पे चर्चा उस दौर में। आपको वैसे कर ये हिस्टोरिकल पॉइंट है, ये पहली मेरे मनों में अभी पूजा नहीं होती, तो यात्री आते रही है तो वो शिव टेम्पल के लिए और लेह के लिए और हमन के लिए बेसिकली, और बाकी ये है ओनली के लिए मस्जिद मकान है ये भी, इसलिए तो ये लोगों का दूसरा बड़ा मकान कहा जाता है इसको। आज आपको ऊपर ले चलते हैं, अभी आपको दिखाते हैं जहाँ पे नाग की पूजा होती है, जिसे शंकर भगवान कहते हैं, स्टैचू बना हुआ है सांप के साथ साथ।
ये देखें सामने ना डोम के साथ साथ कोबरे की मूर्तियां बनी हुई है ओरिजिनली बिल्कुल सामने वाजे ने तौर पे नजर ये वाजे नजर आ रही है रियल में असल में। ये स्टॉम्प के चारों तरफ हैं, चारों तरफ हैं इसके। यहाँ से पीछे के आप सतगड़ा मंदिर भी आप देख सकते हैं, वो भी आपको इधर से व्यू जी यहाँ से बहुत प्यारा व्यू नजर आ रहा है। कितना अच्छा, ये सामने हरि सिंह नलवा सिख जर्नल था, वो 1801 में यहाँ पे पहुंचा तो उसने अपने लिए हवेली बनवाई 1801 में। हाँ जी, उसके अंदर दो हाल हैं, जनान खाना और दीवान खाना। इसके अंदर दो हाल हैं और पंजाब हुकूमत इसको अभी म्यूजियम बना रही है, इसका काम शुरू है अब। इसका काम मुकम्मल नहीं हुआ, इसका भी काम मुकम्मल नहीं हुआ। ये अंदर की तरफ कितने कमरे बने हुए इनके? इसके अंदर 3 बने हुए। ये स्टेयर्स ऊपर की तरफ जाती हैं? हाँ, ये टॉप पे जाती हैं। आगे ये टॉप पे जाती हैं सीधी सारी आगे। ध्यान से रास्ते तो काफी तंग है इसके, बहुत ही नैरो है इसके अंदर। डर तो नहीं लग रहा? नहीं, इतना तो नहीं लग रहा। आगे रूम में ना आए सीधा सीधा आ जाए। तो बहुत ही ज्यादा तंग रास्तों के बाद जब इसके टॉप पे बंदा पहुंचता है तो ऊपर का जो सीन है वो सारी थकावट को उतार देता है। दिस व्यू ऑफ कटास टेंपल ऑफ कॉम्प्लेक्स। गाइस, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ब्यूटीफुल नज़ारे के साथ अब्दुल वहाब को दे दी इजाज़त। दुआ में याद रखिएगा, बहुत सारा प्यार।